बताइए इसको क्या तकलीफ था, किस लिए दिखाया था? इसको पहले सर्दी खांसी इतनी ज्यादा होती थी कि मतलब किसी भी एलोपैथिक दवाई से आराम ही नहीं मिल रहा था। हाँ। इतने डॉक्टर को दिखा दिया पर आराम ही नहीं था। पर यहाँ ये पे कब से स्टार्ट हुआ था इसके? ये स्टार्टिंग से ही था, मतलब पैदा होते से ही था। मतलब पैदा हुई उसके बाद इसको पीलिया हो गया। पीलिया हाँ। होने के बाद फिर इसको निमोनिया हो गया। हाँ। तो निमोनिया में काफी दिनों तक ये एडमिट रही। हाँ। तो ये ऑक्सीजन सैचुरेट ही नहीं कर पा रही थी उस टाइम पे। हाँ। उसके बाद फिर मतलब इसके थ्रोट में पता नहीं कुछ इन्फेक्शन था, क्या था समझ में नहीं आ रहा था। हाँ। पर ऐसे घड़ आवाज आती थी। हाँ। तो बहुत ज्यादा सर्दी खांसी, मतलब जरा सा नहलाओ सर्दी हो जाती, जरा सा नहलाओ सर्दी हो जाती। मैं सांस ले पा रही थी ढंग से। तो उन्होंने सजेस्ट किया यहाँ का। तो फिर हम लोग यहाँ लेकर आए, पर जब से यहाँ की मेडिसिन ले लिए तब से कोई प्रॉब्लम नहीं है। नहाने के बाद कोई दिक्कत नहीं? कोई प्रॉब्लम नहीं। कोई एलोपैथिक दवाई तो नहीं चल? कुछ भी नहीं, सब बंद कर दिया था। अच्छा। सिर्फ आप ही की दवाई चल रही है। और वो भी जो आप चेंज कर करके दवाइयाँ दे रहे थे, बस दैट्स इट। कितना दिन हुआ ये? ये हो गया अपना मेडिसिन अपन 20 तारीख को आए थे शायद। हाँ। 20 तारीख से आज 1 महीना ही होने वाला है। 1 महीने में आज तक इसको कोई तकलीफ नहीं हुआ? नहीं। अच्छा, यहाँ की मेडिसिन स्टार्ट होने के बाद कब फायदा लग गया था इसको? इसको कम से कम 12-13 दिन बाद। 12-13 दिन बाद आपने ये नोटिस कर लिया? हाँ, खांसी चल रही थी, फिर 12-13 दिन बाद सब बंद हो गया? हाँ, बंद हो गया। तब से लेके आज तक कोई तकलीफ हुआ नहीं है? कोई तकलीफ नहीं। अच्छा, आपने क्या माने डिफरेंस नोटिस किया एलोपैथिक ट्रीटमेंट में, होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में? आप अपना एक्सपीरियंस। ये है कि चीजें बार बार उभर के नहीं आ रही है। और उसमें क्या हो रहा था कि अपन दवाई दे रहे थे और फिर 2 दिन सही रहता था, फिर तीसरे दिन वही के वही सिम्टम, वो चीज चेंज ही नहीं हो रही थी। ठीक, आपका ये फीडबैक क्या हम यूट्यूब में या सोशल मीडिया में शेयर कर सकते हैं, है ना? आपको कोई दिक्कत तो नहीं है ना? ठीक।